आज मैं मौजूद हूँ अलवाइस टावर के साइड से। आज आपको कंस्ट्रक्शन अपडेट देनी थी कि ग्राउंड फ्लोर के ऊपर हमारे अल्हम्दुलिल्लाह कॉलम्स की पोरिंग का काम जारी और सारी है। मेरे कब में आप देख रहे हैं, मेरी टीम वर्क आप देख सकते हैं, अल्हम्दुलिल्लाह हमारे क्वालिटी वर्क को देख सकते हैं, यहाँ पर आके इंश्योर कर सकते हैं। हमने जिस तरह कमिटमेंट की गई थी कि आपको हमने 16 मंथ्स में ग्रे को कंप्लीट करना है, 3.5 साल में कंप्लीट बिल्डिंग की हमने हैंडओवर करनी है इंशाअल्लाह अजीज़। 1 मंथ में हमने 1 स्लैब डालनी है।